Hello to everyone, welcome back to my channel. Today question is, I purchased a hair dryer for rupees 5400 including 8% VAT. वैल्यू एडेड टैक्स इसमें ऐड हुआ है फॉर 5400 रुपीज़ में. फाइंड द प्राइस बिफोर वैट वॉज एडेड, कि टैक्स ऐड करने से पहले इसका क्या प्राइस था, तो हमें उसको फाइंड करना है. तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं सेलिंग प्राइस of hair dryer is 5400, टैक्स इज इक्वल्स टू 8%. तो उसका कॉस्ट प्राइस क्या होगा, उसने ऐड करने से पहले का ये. कॉस्ट प्राइस इज इक्वल्स टू सेलिंग प्राइस इंटू 100 डिवाइडेड बाय 100. अब जो टैक्स है वो इसमें ऐड हुआ है तो हम प्लस करेंगे. So SP is 5400 into 100 divided by 100, 108. 2 5s are 10, 2 4s are 8, 2 5s are 10, 0. Then 54 के साथ 54 कैंसिल, साथ में 2 zeros हैं. मल्टीप्लाई करेंगे इट विल बी 5000 रुपीज़. अब ऐड करने से पहले जो उसका अमाउंट था डैट इज़ 5000. जब वैल्यू एडेड टैक्स ऐड किया 8%, then it will be get 5400 rupees. I hope it will clear to you. Thank you.